तो हमारा 16th क्वेश्चन है, द थ्रीशोल्ड फ्रिक्वेंसी फॉर ए फोटो सेंसिटिव मेटल इज 3.3 इंटू 10 की पावर 14 3 हर्ट्ज. If light of frequency 8.2 into 1014 hertz is incidentation this metal, the cutoff voltage for the photoelectric emission is nearly. तो इसमें पहले तो हमारी स्मॉल वी नॉट की वैल्यू दी गई है जो कि थ्रीशोल्ड फ्रिक्वेंसी है 3.3 इंटू 10 की पावर 14 इंटू 3 हर्ट्ज, और हमारी दी गई है लाइट ऑफ फ्रिक्वेंसी 8.2 जो कि है हमारी वी नॉट की फ्रिक्वेंसी 8.2 इंटू 10 की पावर 14 हर्ट्ज. तो अब सॉल्व करते हैं इसके लिए. जो यहाँ पे इक्वेशन यूज़ होगी वो है ई वी नॉट इज इक्वल्स टू एच वी माइनस एच वी नॉट, जहाँ पे वी है इंसिडेंट फ्रिक्वेंसी, वी नॉट है थ्रीशोल्ड फ्रिक्वेंसी, कैपिटल वी नॉट है स्टॉपिंग पोटेंशियल, और वी नॉट के टर्म में फॉर्मूला होता है एच अपॉन ई, जहाँ पे ई होती है एनर्जी, ब्रैकेट में वी माइनस वी नॉट. वी नॉट के रिस्पेक्ट में जब निकालेंगे तो एच की वैल्यू होगी 6.63 इंटू 10 की पावर -34, और वी की वैल्यू दी गई है जो कि इंसिडेंट फ्रिक्वेंसी है वो है 8.2 इंटू 10 की पावर 14, और वी नॉट की वैल्यू है 3.3 इंटू 10 की पावर 14 अपॉन ई की वैल्यू होती है 1.6 इंटू 10 की पावर -19, जो कि सॉल्व करेंगे तो नियरेस्ट आएगी वैल्यू 2 के 2 वोल्ट आंसर आएगा इसका. तो फर्स्ट ऑप्शन हमारा होगा आंसर.